जय श्री कृष्णा। कभी भी गलती से अपनी किचन के अंदर टूटे हुए बर्तन मत रखिए। कई बार हम स्टील के बर्तन जो टूट जाते हैं, जिनका मुंह निकल आता है, उन्हें भी हम बहुत समय तक चलाते रहते हैं। ऐसा घर करने से आपके घर के अंदर कलह बढ़ते हैं। ऐसा करने से आपके घर के परिवार के लोगों के जीवन में संघर्ष बढ़ता है। ऐसा करने से आपसी तालमेल खत्म हो जाता है। ध्यान रखिएगा मेरी जान, मैं फिर आऊंगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।